आपने रेन की फॉर्म में सिर्फ आसमान से पानी ही गिरता देखा होगा, मगर जिन प्लैनेट्स पर बारिश होती है, वहाँ बारिश की फॉर्म में सिर्फ पानी ही गिरे, यह ज़रूरी तो नहीं। एग्जाम्पल के लिए जहाँ हमारी अर्थ में बारिश की फॉर्म में पानी गिरता है, वहीं प्लैनेट वीनस पर सल्फ्यूरिक एसिड की बारिश होती है। प्लैनेट नेपच्यून पर बारिश के रूप में डायमंड्स बरसते हैं और प्लैनेट HD 189773b पर शीशे के टुकड़ों की बारिश होती है। टाइटन पर बरसात के रूप में मीथेन बरसती है और ओगल TR56b नाम के इस प्लैनेट पर बारिश की सूरत में लोहा बरसता है। और न जाने ऐसे ही कितने प्लैनेट होंगे इस यूनिवर्स में, जहाँ न जाने किन किन अजीबो गरीब चीज़ों की बारिश होती होगी।